ବାଲେଶ୍ୱର ଜିଲ୍ଲାର ପ୍ରସିଦ୍ଧ ପଞ୍ଚଲିଙ୍ଗେଶ୍ୱର ଶୈବପୀଠର ରୂପାନ୍ତର ହେବା ସହିତ ପାରିପାର୍ଶ୍ୱିକ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟକରଣ ପାଇଁ ଖର୍ଚ୍ଚ ହେବ 15,58,00,000 ଟଙ୍କା। ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଏନେଇ ଅର୍ଥ ମଞ୍ଜୁର କରିଛନ୍ତି। ଏହାକୁ ନେଇ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଯାଇଛି ରାଜନୀତି। ବିଜେଡି ପକ୍ଷରୁ ସାମ୍ବାଦିକ ସମ୍ମିଳନୀରେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେଉଥିବା ବେଳେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ବିଜେପି ପକ୍ଷରୁ ସାମ୍ବାଦିକ ସମ୍ମିଳନୀ ଜରିଆରେ ମଧ୍ୟ ଧନ୍ୟବାଦ ଦିଆଯାଇଛି। ଏପଟେ କଂଗ୍ରେସ କହୁଛି ଅବହେଳିତ ପଞ୍ଚଲିଙ୍ଗେଶ୍ୱର ଶୈବପୀଠକୁ ଲୋକଲୋଚନକୁ ଆଣିଛି କଂଗ୍ରେସ। ବର୍ତ୍ତମାନ ନିର୍ବାଚନକୁ ଆଖ୍ୟାଗରେ ରଖି ସରକାର ଘୋଷଣା କରିଛନ୍ତି ବାଲେଶ୍ୱର ଜିଲ୍ଲାର ପ୍ରସିଦ୍ଧ ପଞ୍ଚଲିଙ୍ଗେଶ୍ୱର ଶୈବପୀଠର ଉନ୍ନତିକରଣ, ପାରିପାର୍ଶ୍ୱିକ ବିକାଶ ଓ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟକରଣ କରାଯିବ। ହାଇପ୍ଟି ଉପକ୍ରମରେ ସମଗ୍ର ପୀଠର ହେବ ରୂପାନ୍ତର। ଏଥିପାଇଁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତୀ ଶ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ 15,58,00,000 ଟଙ୍କା ମଞ୍ଜୁର କରିଛନ୍ତି। ସୂଚନାଯୋଗ୍ୟ ଯେ ଗତ ଜୁନ୍ ମାସ 22 ତାରିଖରେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ପରେ ହାଇପ୍ଟି ସଚିବ ଶ୍ରୀ ଭିକେ ପାଣ୍ଡିଆନ୍ ବାଲେଶ୍ୱର ଗସ୍ତ କରି ପଞ୍ଚଲିଙ୍ଗେଶ୍ୱର ପୀଠ ପରିଦର୍ଶନ କରିଥିଲେ। ମନ୍ଦିରର ସେବାୟତ ପରିଚାଳନା କମିଟି ସଦସ୍ୟ ଓ ସ୍ଥାନୀୟ ଲୋକଙ୍କ ସହିତ ଆଲୋଚନା କରିବା ପରେ ଏହାର ରୂପାନ୍ତର ପାଇଁ ମାଷ୍ଟର ପ୍ଲାନ୍ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବା ପାଇଁ ଜିଲ୍ଲାପାଳଙ୍କୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଇଥିଲେ। ପଞ୍ଚଲିଙ୍ଗେଶ୍ୱର ରୂପାନ୍ତର ପାଇଁ ହୋଇଥିବା ମାଷ୍ଟର ପ୍ଲାନ୍ ଅନୁଯାୟୀ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ପ୍ରକଳ୍ପକୁ 4ଟି ଜୋନ୍ରେ ବିଭକ୍ତ କରାଯାଇ ବିକଶିତ କରାଯିବ। ଏହି 4ଟି ଜୋନ୍ ହେଲା ବଡ଼ମ୍ବା ମନ୍ଦିର, ପଞ୍ଚଲିଙ୍ଗେଶ୍ୱର ଶୈବପୀଠରେ ଉନ୍ନତିକରଣ, ଜଳପ୍ରପାତ ଅଞ୍ଚଳ, ସପିଂ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ଓ ପାର୍କ ଏବଂ ପାନ୍ଥଶଳା ଅଞ୍ଚଳ ବିକାଶ ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ। ଜୋନ୍ 1ରେ ବଡ଼ମ୍ବା ମନ୍ଦିରରେ ଭକ୍ତମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଅଧିକ ସୁବିଧା କରାଯାଇ ପଥର ପାହାଚ, ବେଞ୍ଚ, ୱାଚ୍ ଟାୱାର, ବସିବା ସ୍ଥାନ, ଗ୍ରାନାଇଟ୍ର ଚଲାପଥ ଆଦି ବିକଶିତ କରାଯିବ। ଜୋନ୍ 2ରେ ପଞ୍ଚଲିଙ୍ଗେଶ୍ୱର ମନ୍ଦିର ଓ ଜଳପ୍ରପାତ ଅଞ୍ଚଳ ବିକାଶ ହେବ। ପୁରା ପୀଠ ପରିସର ପୁନର୍ବିକାଶ ସହିତ ଗୁମ୍ଫା ଓ ଯଜ୍ଞ ମଣ୍ଡପର ପ୍ରବେଶ ପଥ ନିର୍ମାଣ କରାଯିବ। ପୂଜାର୍ଚ୍ଚନା ସ୍ଥାନର ପରିବର୍ଦ୍ଧନ କରାଯାଇ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟକରଣ କରାଯିବ। ଏହାଛଡ଼ା ଶୌଚାଳୟ ଓ ପରିଧାନ ବଦଳ ଗୃହ ମଧ୍ୟ ନିର୍ମାଣ କରାଯିବ। ଜୋନ୍ 3ରେ ସପିଂ କମ୍ପ୍ଲେକ୍ସ ନିର୍ମାଣ କରାଯିବ ଏବଂ ଭକ୍ତ ଓ ପର୍ଯ୍ୟଟକମାନଙ୍କ ପାଇଁ ପାର୍କ ଓ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ସୁବିଧାର ବିକାଶ କରାଯିବ। ଜୋନ୍ 4ରେ ପାନ୍ଥଶଳା ଅଞ୍ଚଳରେ ଗାଡ଼ି ମୋଟର ପାର୍କିଂ ତଥା ପିକ୍ନିକ୍ ପାଇଁ ପିଞ୍ଜିର ବ୍ୟବସ୍ଥା ମଧ୍ୟ କରାଯିବ। ଏଠାରେ ଫୁଡ୍କୋର୍ଟ, ଜଳ କ୍ରୀଡ଼ା ଓ ପିଲାମାନଙ୍କ ଖେଳ ପାଇଁ ସୁବିଧା କରାଯିବ। ପଞ୍ଚଲିଙ୍ଗେଶ୍ୱର ଶୈବପୀଠ ରାଜ୍ୟର ଏକ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ଧାର୍ମିକ ପର୍ଯ୍ୟଟନସ୍ଥଳୀ। ଜଙ୍ଗଲ, ପାହାଡ଼, ଜଳପ୍ରପାତ ଆଦିର ମନୋରମ ପରିବେଶ ସାଙ୍ଗକୁ ପୀଠ ପରିସରକୁ ଅଧିକ ଆକର୍ଷଣୀୟ କରି ଗଢ଼ି ତୋଳିଛି। ପ୍ରତିଦିନ ବିଭିନ୍ନ ସ୍ଥାନରୁ ଶହ ଶହ ପର୍ଯ୍ୟଟକ ଏହି ପୀଠକୁ ଆସି ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ତଥା ମାନସିକ ଶାନ୍ତି ଲାଭ କରିଥାନ୍ତି। ଏହି ପୀଠର ବିକାଶ ଅଧିକ ପର୍ଯ୍ୟଟକଙ୍କୁ ଆକୃଷ୍ଟ କରିବାରେ ସଫଳ ହେବ। ଏହି ରୂପାନ୍ତର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ପାଇଁ ଏଥିପାଇଁ ଖର୍ଚ୍ଚ ହେବ 15,58,00,000 ଟଙ୍କା ମଞ୍ଜୁର କଲେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନବୀନ ପଟ୍ଟନାୟକ। ପଞ୍ଚଲିଙ୍ଗେଶ୍ୱର ଶୈବପୀଠ ପୂର୍ବ ଅପେକ୍ଷା ଅଧିକ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ କରାଗଲେ ପର୍ଯ୍ୟଟକଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା ବୃଦ୍ଧି ପାଇବାରେ ଲାଗିବ। ଦେଖନ୍ତୁ, ବାଲେଶ୍ୱର ମୋ ହୋମ୍ ଟାଉନ୍, ମୁଁ ଆଗରୁ ବି ଆସିଛି, 12-13 ବର୍ଷ ତଳେ ଆସିଥିଲି ପଞ୍ଚଲିଙ୍ଗେଶ୍ୱର। ତ ସେତେବେଳେ କିଛି ବି ନଥିଲା, କେବଳ ପଥର ରାସ୍ତା। ତ ଏବେ ତ ବହୁତ ଡେଭଲପ୍ ଦେଖୁଛି, ବହୁତ ଖୁସି ବି ଲାଗୁଛି। ହେଲେ ବି ଆହୁରି ବି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଏଟାକୁ ଡେଭଲପ୍ କରିପାରିବ, ରେଭେନ୍ୟୁ ବି ତ ଗ୍ରାଣ୍ଟ ହେଲାଣି ଯାହା ଶୁଣିବାକୁ ପାଉଛି ମୁଁ। ତ ଏଇଠି ଯେଉଁମାନେ ଆସୁଛନ୍ତି, ସ୍ପେଶାଲି ଯେଉଁମାନଙ୍କର ନି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ରହୁଛି, ଜଏଣ୍ଟ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ସ ବଗେରା ରହୁଛି, ତ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଆଉ କିଛି ଯେମିତି ବାହାରେ ବାହାରେ ବୈଷ୍ଣୋଦେବୀ ହେରିକାରେ ଯେମିତି ରହୁଛି ହେଲିକପ୍ଟର ମାଧ୍ୟମରେ, ଯେଉଁମାନେ ଏଜେଡ୍ ଅଛନ୍ତି କି ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଆଣ୍ଠୁ ଅଣ୍ଟା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍, ତାଙ୍କ ପାଇଁ ସୁବିଧା ମଧ୍ୟ ରହୁଛି। ତ ସେଇଭଳିଆ କିଛି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟକୁ ଷ୍ଟେପ୍ସ ନେବା ଦରକାର ଏଇଠି, କାହିଁକିନା ବହୁତ ଜଣ ଆସିପାରୁନାହାନ୍ତି, କେବଳ 311ଟି ସିଡ଼ି ପାହାଚ ଚଢ଼ିକି ଯିବା ପୁଣି ଓହ୍ଲେଇବା, ତ ସେଇଟା ଟିକେ ଷ୍ଟ୍ରଗଲ୍ ହେଇଯାଉଛି। ତ ସେଇଟା ପ୍ରତି ଟିକେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟକୁ କିଛି ଷ୍ଟେପ୍ସ ନେବାକୁ ପଡ଼ିବ, ମାନେ ମୋର ଯେତିକି ଯାହା ବି ମୁଁ ଫିଲ୍ କଲି, କାହିଁକିନା ଆଜି ତ ମୁଁ ମା ବାବାଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ଆସିଛି, ତାଙ୍କର ମଧ୍ୟ ବହୁତ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ସ, ତ ସେମାନେ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ବି ଟିକେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଯାଉଛି। ତ ସେଇଭଳିଆ ଅନ୍ୟମାନେ ବି ବହୁତ ସେମିତି ଫେସ୍ କରୁଥିବେ। ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗିଲା, ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗିଲା, ବଟ୍ ମୁଁ ଛୁଇଁ ପାରିଲିନି, କାହିଁକିନା ଆମେ କାର୍ରେ ଆସୁଛୁ, ତ ଓଦା ହେଇଯିବା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇଛି, ପୁଣି ଏତେ ବାଟ ଫେରିବାର ଅଛି। ତ ସେଇଥିପାଇଁ ମା ବି ମନା କଲେ, ବାବା ବି ମନା କଲେ, ମୁଁ ଆଉ ସେଥିପାଇଁ ପୃଥିବୀର ସବୁଆଡ଼େ ଶିବଲିଙ୍ଗରେ ଅଛନ୍ତି, ପୂଜା ପାଉଛନ୍ତି, ସମସ୍ତେ ଚର୍ମଚକ୍ଷୁର ଦର୍ଶନ କରୁଛନ୍ତି, ହେଲେ ପଞ୍ଚଲିଙ୍ଗେଶ୍ୱର ଦର୍ଶନ କରିପାରୁଛନ୍ତି କି ନାଇଁ? ମୁଁ ଫିଲ୍ କରେ ଠାକୁରଙ୍କର ଆଦେଶ ନଥିଲେ ଆପଣ ଆସିପାରିବେନି, ଦର୍ଶନ କରିପାରିବେନି, କାହିଁକିନା ଆମେ ଏଇଠି ବାଲେଶ୍ୱରରେ ଥାଇକି ବି ଏତେ ବର୍ଷ, ମୁଁ 12-13 ବର୍ଷ ପରେ ମୁଁ ଆସିଲି, ମା ବାବା ସେମାନେ 20-22 ବର୍ଷ ପରେ ଆସିଲେ, ତ ଏଇଠି ରହିକି ବି କେତେ
कौ दूर रु भक्त मैंने आसिक दर्शन कर अथच एटिका लोक ये आसिक दर्शन कर तो केवल ठाकुर आदेश थी दरकार खाली आप चाहिए जे आप दर्शन करदे से केवपर से निजे फिल कर बालेश्वर जिलार नीलगिरी पंचलिंगेश्वर शयपीठ सौंदर्यकरण पर मुख्यमंत्री 15,58,00,000 टंका मंजूर करते जानवा पर बीजेडी पक्षर् स्थानीय कार्यालय विधायक प्रार्थी संतोष खटुआ अध्यक्षतार सांबादिक सम्मेलन जरिया मुख्यमंत्री को धन्यवाद देवास 5T सचिव भिके पांड्यान नीलगिरी निर्वाचन मंडल विभिन्न मंदिर पर्यटन स्थल विकास पंचलिंगेश्वर शयपीठर उन्नतीकरण रूपरेख पर 2020 मसीह विधायक पत्र लिखि दावी करते एवं मुख्यमंत्री कार्यकारी करजेपी सांबादिक सम्मेलन जरिया मुख्यमंत्री को धन्यवाद देखते विधायक वीडियो कॉन्फ्रेंस माध्यम रे मुख्यमंत्री नवीन पटनायक को धन्यवाद अर्पण करछंती बीजेपी कर्मकर्ता अक्षय कुमार आचार्य पूर्वतन विधायक नीलगिरी वर्तमान पंचलिंगेश्वर उन्नतीकरण पाई बीजेपी कहुची मो द्वारा बीजेडी कहुची मो द्वारा पंचलिंगेश्वर उन्नतीकरण कहार अवदान रही पंचलिंगेश्वर सृष्टि मैंने सब कहते उन्नति ये कहते करते बीजेडी करजेपी करूँ पंचलिंगेश्वर सृष्टिकर्ता है कांग्रेस कांग्रेस सरकार एवं मुझे एम एल ए थी जुगल किशोर पट्टनायक मंत्री थे आम पंचलिंगेश्वर टूरीजम स्पट कलु पांचशाला कलु जिते प्रकार डेवलपमेंट कार्य करने जहाँ दरकार आम सब करूँ बर्तमान पंचलिंगेश्वर एक्चुअली रोपवे गोटे रही है मोर मानने कल्पनार कार्य गोटे रोप हुए पंचलेश्वर झरणा पाटा जो बोचे तीन टा लेक अच्छी गोटे करोरीजम डेवलपमेंट होता फ्लोरिकलचर हर्टिकलचर पिसिकलचर एग्रिकलचर युवा हो पार्था युवा किसी करना मुझे एजेंडा देखुले किसी करना मंदिर तो ना पीठ अच्छी सी जो डेभलपमेंट कथा से कहते मत लगुन जब रोप हुए पारा बेटर हाँ तीन टा लेक गोटे करते करके डेवलप करते हैं खूब पंचलेश्वर बहुत डेवलप हो जाता इमे कांग्रेस सृष्टि कलर आज एम कहते करूँ कांग्रेस जब सृष्टि कर सरकार कांग्रेस सरकार और मुँह एम एल ए जी आम न कर आज पंचलेश्वर डेवलप हो पार नवीकरण पूरा मात्रा निर्वाचन पूरा मात्रा निर्वाचन को आख्या रखिए मैंने कर किंतु तादर किछ लाभ हो कांग्रेस सरकार सृष्टि कांग्रेस सरकार डेवलप कर पंचलिंगेश्वर लाइम लाइट कांग्रेस सरकार आँची मुझे एम एल ए जुगल किशोर पट्टनायक होते मंत्री जी बीजेडी रो लीडर मैंने भद्रक मंत्री मान एम एल ए थे सी जानते कमी पंचलिंगेश्वर डेवलप हो उपेन्द्र दास विधायक प्रतिनिधि ये पंचलिंगेश्वर जो विधायक लेखिक दे 2020 मसीह सी 2023 पर्यंत लगातार सरकार को लेखि जनईन जो पंचलिंगेश्वर डेवलपमेंट पंचलिंगेश्वर डेवलपमेंट हवा संगे संगे जगन्नाथ मंदिर नीलगिर मरीची मंदिर अयोध्या और चंडी मंदिर सजनाट डेवलपमेंट लेखिकी बार बार दे आसते एवं 15,58,00,000 राज्य सरकार दे आमर विधायक मुख्यमंत्री को धन्यवाद देते आम धन्यवाद दौ सी तो से कहे से कथा कहे कि आम आम दाबी रखुचु विधायक द्वारा एक साफल्य होने मैंने बहुत कथा कहे बहुत दल कहे आम आम जहाँ कथा आम दल निष्पत्ति कहल बीजेडी सांबादिक सम्मेलन जरिया मुख्यमंत्री को धन्यवाद जनाया परे बीजेपी आम दल मुख्यमंत्री को धन्यवाद देउतबा बड़ कथा कौन बोली तापस प्रडा कहते हैं गत जून 22 तारीख रे जे सीएम ऑफिस एवं 5T सेक्रेटरी श्रीजुक्त भिके पांड्यान नेतृत्व में जिलार विभिन्न निर्वाचन मंडल आसुवा बेले नीलगिरी की मध्य गस्त करते पंचलिंगेश्वर और नीलगिरी दि जगार सी गस्त करी जनसाधारण पाखर विभिन्न प्रोजेक्ट लिखित तो दरखास्त माध्यम ग्रहण करते ग्रहण करने समय विभिन्न प्रकार आलोचना समालोचना होता बेले आम कितु
चिर निश्चित थिलु जे जहाँ जहाँ लोक मैंने कौन तापर निश्चित भाव किसी कार्यक्रम हम एवं गलापर तीस तारीख पाखु आज पर्यटन भितर पखापाखि पचास कोटी ऊर्ध टकर विभिन्न प्रोजेक्ट जे जे प्रोजेक्ट सब लोक मान आशा आकांक्षा थी बहुत दिन मन भितर कथा थी से दाबी देते लिखित देते से समस्त कागज को पेज बै पेज से अनुक्षण कर आज पर्यटन प्राय पचास कोटी टाइम अनुदान दे सारे आज जो सर्वबृहत प्रोजेक्ट गत काली आप देखिए पंद्रह कोटी अठावन लक्ष टा पंचलिंगेश्वर शैवपीठर सर्वांग उन्नतिकरण से प्रोजेक्ट जो डिक्लेयर है आम समस्त निर्वाचित प्रतिनिधि समस्त जिते इलेक्ट्रल इलेक्टेड बॉडी ऑर्गेनाइजेशनल बॉडी समस्त खुशी व्यक्त कले एवं समस्त आग्रह कले आम समस्त सांबादिक भाई मानम जनसाधारण पाखे एक पहुँचबू जे ये प्रकार जो ऐतिहासिक पदक्षेप सीएम ऑफिस आसिक लोक मानु दरखास्त मध्यम लोक मान आशा आकांक्षा जो आस्था ताको ग्रहण करके गले तुरंत आप अल्प समय व्यवधान ग्रांट कर स्वतंत्र योजना मध्यम ग्रांट कर से आम धन्यवाद दवापाई माननीय मुख्यमंत्री श्रीयुक्त नवीन पटनायक सीएम ऑफिस जहाँ नेतृत्व में ये आसला आमर सी फाइव टी सेक्रेटरी श्रीयुक्त विके पांडियान आपत देखिथे सी जो पंचलिंगेश्वर जो गस्त करते से तलु ऊपर को सीढ़ी पहाच को मात्र पाँच मिनिट समय भितर सी समस्त कथा देखिकी और डीपीआर प्रस्तुत करके अविस्मरणीय जहाँ को आपण मैंने चिंता कर पारना जे प्रकार कथा हो पारे बोली आपण मैंने भी देखुवे जे कथा जहाँ हो पारे बोली कि भावना बाहर ताबाक जाऊँ तेणु से आज सामाजिक सम्मेलन आम समस्त उपस्थित छु आम चेयरमैन समस्त मैंने आमर महिला मंडली आमर एस डी सी चेयरमैन आमर समस्त राज्य एवं जिलार कार्यकारी सब सभापति समस्त सभापति समस्त उपस्थित अच्छा आपण माध्यम आम आपको धन्यवाद दूचे आपण मैंने कथा को लोक मान पाखे पहुँचापी आप पार्टी समस्त धन्यवाद तपस पिल्ला जिला बीजेडी जिला सभापति पंचलिंगेश्वर पाई जो जो पंद्रह कोटी चौवन लक्ष टा मुख्यमंत्री मंजूर करके विधायक कहते जे मुझे देखी प्रपोजाल देखी कोड़े मसीह सीटा कार्यकारी होता है कार्यकारी होती है मोर प्रस्ताव अनुसार कराई मतामत देखो विधायक जी आज मुझे देखुरी फेसबुक पोस्टे नीलगिरी पंचलिंगेश्वर पीठ रो डेवलपमेंट हो पंद्रह कोटी टाँचा पंद्रह कोटी चौवन लक्ष टा जो आख्य मानवर मुख्यमंत्री से धन्यवाद देखते आठ बड़ कथा किसी हो नपे नीलगिरी विधायक नीलगिरी बहुत मानते आम जो पर्यटन क्षेत्र विकास है से बाबद से आम अनरेबल सीएम सर को धन्यवाद देखते अनरेबल विके पानियान सर को देखते धन्यवाद भारतीय जनता पार्टी विधायक है जी से आम सीएम को धन्यवाद दौरान नीलगिरी विकास और उन्नति पाई तार आठ रो बड़ कथा कौन ही पारे तेनाली से आम मुख्यमंत्री को संपूर्ण मात्रा समर्थन करते आम दल को समर्थन कर जदि मानवर विधायक से दौरान जे मुख्यमंत्री को कृतज्ञता जे नीलगिरी विकास कथा चिंता करा सब बड़ कथा भुवनेश्वर में बसी ओडिशार मानने भौतिक विकास सहित तो जदि पंचलिंगेश्वर पीठ विकास कथा मानवर मुख्यमंत्री चिंता कर पार्टी चिट्ठी आम मैंने डीपीआर प्रस्तुत करूँ मैं अनरेबल कलेक्टर को विषय देखूँ अनरेबल फाइव टी सेक्रेटरी भिजिट बेले जो आसते आम आम मेमोरांडम देखूँ से आमको समस्त कहते ट्रस्ट बोर्ड सदस्य मैंने जे आम पंचलिंगेश्वर विषय बाबद मैंने विधिवत घोषणा करूँ जो अनरेबल सीएम को भिजिट पर मैसे पर घोषणा है एथपाई समस्त आम अनरेबल सीएम को थैंकफुल दूचु बालेश्वर प्रतिनिधि सेटिंग रिपोर्ट सकाळ खबर।